हेलो गाइस, कैसे हो सारे। होप करता हूँ सभी मस्त होंगे, मज़े में होंगे। तो आज है 2 सितंबर और मैं हूँ इस समय नगर में। तो यहाँ पे बारिश कंटिन्यूसली चल रही है 3 दिनों से। तो 3 दिनों से कंटिन्यूसली बारिश हो रही है। तो आप सेब देख सकते हो गाइस, अभी भी पेड़ों पे ही है, जबकि इनका खोलने का और बेचने का टाइम हो गया है। तो बारिश कुछ काम करने दे नहीं रही है। तो बारिश का रुकना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बारिश ने बहुत ही नुकसान कर दिए, रोड के नुकसान कर दिए, लैंडस्लाइड कर दिया। और सेब भी आप देख सकते हो अभी भी पेड़ों पे ही है। तो बारिश का रुकना बहुत ज़रूरी है गाइस। बाकी ऐसे कुछ वेदर है मनाली का। तो अगर आपको ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट चाहिए तो आप हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो और ऐसे ही हमसे प्यार बनाए रख सकते हो।